बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रोशन तावीज़ व वज़ाइफ चैनल में खुशामदीद। आज आपको काली खांसी के लिए तावीज़ बताया जा रहा है। खांसी में आराम आ जाए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। काली खांसी में सूरह यासीन की आयत नंबर 58 खाने के रंग से या ज़ाफ़रान से चीनी की प्लेट पर या कागज़ पर लिखकर पानी में घोलकर पिलाएं। सलामुन क़ौलन मिन रब्बिर रहीम। इंशाअल्लाह आराम आ जाएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।